ओके सो यस्टरडे वी लर्न अबाउट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट द बेसिक व्हाट इज अबाउट ग्रोथ व्हाट इज डेवलपमेंट इंट्रोडक्शन ऑफ बोथ द टर्मिनोलॉजीज एंड देयर कैरेक्टरिस्टिक दीज टू थिंग्स वी लर्न सो वी लर्न अबाउट ग्रोथ वी लर्न अबाउट एग्जाम्पल्स ऑफ ग्रोथ देन वी लर्न अबाउट डेवलपमेंट वी लर्न अबाउट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डेवलपमेंट आफ्टर दैट we learned about differentiation between growth and development we learned those differentiation then we learned about implications where can as a teacher where can we apply all these knowledge whatever we are gaining right now okay now moving forward the next topic is principles of growth and development very important okay so there are almost if you google and find out there are many principles and in every book in every reference book on google you will find different terminologies and different statements okay so there would be 15 13 principles koi standard principle aise nahi hai bahut sare logon ne jaise jaise jo invent kiya wo log add karte gaye waise hai theek hai so right now if you see in the textbook there are almost 12 principles So if this question is asked for 10 marks, you will have to at least write 9-10 pointers because if you see explanations are very short. And same answer, if it is asked for 5 marks, then 5 or 6 pointers you will have to write. Okay? Going forward with the first principle is development continues throughout the individual's lifespan. Okay? So the first this principle which we are learning is development continues throughout the individual's lifespan. जैसे हमने कल पढ़ा था ये growth है वो एक age तक होता है but development lifelong होता है from womb to tomb. So many things you will find कि repetitive है तो it's very easy. The first principle that we are learning is development कभी नहीं रुकता है learning कभी नहीं रुकता है ये life long मरने दम तक हमारा कुछ ना कुछ development होते रहता है that is the first principle. Second one is individual rate of growth and development or we can say okay varied rates of growth and development. The best example for this is if you see two kids in the same age group. कोई 5 साल का बच्चा है दो बच्चों को ले लिया एक बच्चा है जिसने बहुत जल्दी बात करना सीख लिया बहुत जल्दी बात कर लाइक यू नो मेनी टाइम्स वी से कि अरे इसने तो बात करना भी शुरू कर दिया ये तो दौड़ता भी है ये तो भागता भी है अरे मेरे बच्चे ने तो अभी तक ये भी नहीं सीखा मेरा बच्चा बहुत लेट बोलना सीखा व्हाइल इफ यू सीन ग्रोथ ऑल्सो मेरे बच्चे का दांत नहीं आया मेरे बच्चे का दांत आ गया सो इफ यू सी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हर इंडिविजुअल का अलग रेट में होता है It's not, there's no standard rule ki 2 साल की उम्र में ये होगा Many times you will see kids in the age group of like second grade, third grade kids know all the tables till 10, while others are still struggling with 2 का 3 का table, right? So there is varied rate of both growth and development. कोई बच्चे का growth आप देखोगे 5th में आते आते अच्छी खासी height हो जाती है right? Same if we talk about menstrual cycle also. Just. Even if you talk about menstrual cycle, कुछ लड़कियों को 8, 9 तक आ जाता है कुछ लोगों को कॉलेज में 11, 12 में आता है So if you talk about growth as well as development, इसका रेट डिफरेंट है Varied rates. Third one, rate of growth and development is not uniform. Not uniform over here, what does this mean is, बचपन में जब बच्चे छोटे रहते हैं आपको डेवलपमेंट ग्रोथ आपके आंखों के सामने दिखता है अरे कल तक तो इतना था आज ये इतना हो गया यू नो कल तक इतनी पतली थी आज मोटी हो गई अरे कल तक तो एक ही दांत था अभी तो दो तीन दांत आ गए यू नो तो बचपन में दैट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट यू कैन इजीली ऑब्जर्व बट जैसे बड़े हो जाएंगे यू विल सी वो डेवलपमेंट एंड ग्रोथ बहुत स्लो हो जाएगा राइट सो दैट इज व्हाई दे आर सेइंग रेट ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इज नॉट यूनिफॉर्म बचपन में बहुत फटाफट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता है और जैसे ही उम्र होती जाती है आपकी हाइट बहुत कम यू हैव टू लिटरली मार्क एंड कीप कि मेरी हाइट इतनी है अभी इतनी हो रही है बहुत स्लो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता है सो विद दिस वी आर डन विद 3 प्रिंसिपल्स ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट
next one is development proceeds from simple to complex. और हमें टीचिंग में भी यही चीज फॉलो करना चाहिए, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स. उसी में मजा आता है जब टीचर पहले सिंपल चीजें सिखाए फिर कॉम्प्लेक्स चीजों में जाए, राइट? डायरेक्टली इफ दे कम अप एंड स्टार्ट टीचिंग यू सम कॉम्प्लेक्स स्टफ लाइक ट्रिग्नोमेट्री और समथिंग, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, राइट? सो सिंपल टू कॉम्प्लेक्स मीन्स डेवलपमेंट जो है ये सिंपल टू कॉम्प्लेक्स होता है. पहले बच्चों को काउंटिंग सिखाया जाता है विद बीड्स और अबैकस, उसके बाद में एडिशन सिखाया जाता है, उसके बाद सब्ट्रैक्शन सिखाया जाता है, देन मल्टीप्लिकेशन एंड देन डिविजन. नाउ व्हाटएवर एग्जांपल्स आई एम टेलिंग यू इट्स नॉट देयर इन द टेक्स्ट बुक, ठीक है? तो आपको अगर रनिंग नोट्स लेना है यू टेक इट अकॉर्डिंगली, ओके? सो ऑल दीज आर एग्जांपल्स फ्रॉम सिंपल टू कॉम्प्लेक्स. तो डेवलपमेंट भी ऐसे ही होता है, स्टार्टिंग में दे लर्न सिंपल थिंग्स एंड देन दे लर्न डिफिकल्ट थिंग्स. इसलिए बोलते हैं ना बचपन में पढ़ाई कितनी ईजी थी, जैसे बड़े हो गए बहुत टफ होने लग गया, बिकॉज इजियर थिंग्स आर टॉट फर्स्ट. आफ्टर दैट डेवलपमेंट प्रोसीड्स फ्रॉम जनरल टू स्पेसिफिक. जनरल टू स्पेसिफिक, पहले हम लोग जनरली कोई चीज करना सीखते हैं फिर स्पेसिफिक चीजें सीखते हैं. फॉर एग्जाम्पल एक बच्चे के सामने आपने एक पेन रख दिया या फिर एक पेंसिल रख दिया, स्टार्टिंग में उसको पकड़ना भी नहीं आता है. सो इफ ही और शी हैज टू गो एंड कैच take hold of that pencil, वो पूरा body आगे लेकर जाएगा and it will grab the pencil like this. You will always see they are grabbing the pencil like this. Initially, if we ask them to start writing, they will write also like this. They will color also like this. They will hold the fist like this. They don't know where to hold the pencil, कितना आगे पकड़ना है, कितने पीछे. They will not make use of specific fingers. They will always make use of the whole hand. ठीक है, वही चीज थोड़े टाइम के बाद में स्पेसिफिकली दे लर्न कि हमें सिर्फ ये तीन यू नो थंब एंड टू फिंगर्स की ही जरूरत है. हम ऐसे पकड़ेंगे, इधर पकड़ेंगे एंड फिर लिखेंगे. सो फर्स्ट वी आर लर्निंग अबाउट जनरल थिंग्स. तो डेवलपमेंट हमेशा जनरल से उसके बाद में स्पेसिफिक में जाता है, ठीक है? नेक्स्ट इज डेवलपमेंट ऑकर्स इन सेफेलोकॉडल एंड प्रोक्सिमोडिस्टल प्रोग्रेशन. टू मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज कुछ नया साइकोलॉजी का आया है. सेफेलोकॉडल एक टर्म है एंड दूसरा है प्रोक्सिमोडिस्टल. सेफेलोकॉडल आई टेल द स्पेलिंग सीई पी एच ए एल ओ सी ए यू डी ए एल सेफेलोकॉडल एंड द सेकेंड टर्म इज प्रोक्सिमोडिस्टल पी आर ओ एक्स आई एम ओ D-I-S-T-A-L. Online students, can you tell me, are you able to hear me clearly? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, okay. So development occurs in a cephalocaudal and the proximodistal progression. One of the most important principles. Abhi bahut sari cheeze, you know, if especially if you are a mother, to ye sab cheeze bahut relatable honge, kyunki aapne apne bachche ko dekha hai. बट हमने कभी सोचा नहीं रहेगा कि ये प्रिंसिपल भी हो सकता है. तो सेफेलोकॉडल मतलब डेवलपमेंट हमेशा सिर से शुरू होता है, हेड एंड फिर टो के तरफ जाता है. सो डेवलपमेंट टेक्स प्लेस लाइक दिस फ्रॉम हेड टू टो, दैट इज सेफेलोकॉडल टू टो. नाउ इफ यू सी एक बच्चा जब पैदा होता है, जब छोटा होता है, तो हम उसका हमेशा जो गला है वो हमेशा हम पकड़ते हैं, बैलेंस करते. वी ऑलवेज से कि कोई बच्चे को पकड़ता है तो हम हमेशा उनका जो नेक पार्ट है वो पकड़ते हैं. व्हाई? बिकॉज स्टार्टिंग में हेड स्टिफ नहीं रहता है, एकदम वॉबली रहता है. ओके, तो फर्स्ट यू विल सी सबसे पहला डेवलपमेंट हेड का ही होता है. ओके, हेड का, फिर वो एकदम स्टिफ होने लगा, फिर वो चलना सीखता है. तो हेड से शुरू होता है, फिर हाथ चलाना शुरू कर देता है, क्रॉलिंग करता है, उसके बाद में बच्चा खड़ा होगा. तो ये तो हमने देखा है आंखों के सामने, बट कभी पता ही नहीं था कि ये एक प्रिंसिपल है. तो दिस इज सेफेलोकॉडल, जहां पे एक बच्चे का डेवलपमेंट हेड टू टो होता है. तो प्रोक्सिमोडिस्टल क्या है? प्रोक्सिमोडिस्टल इज व्हेन द डेवलपमेंट टेक्स प्लेस फ्रॉम इनवर्ड टू आउटवर्ड. पहले बच्चे का, डिड आई से द स्पेलिंग ऑफ प्रोक्सिमोडिस्टल? या
ओके सो प्रॉक्सिमल स्टिल है जहां पे पहले इनवर्ड्स मतलब हमारा जो स्पाइन रीढ़ की हड्डी है स्पाइनल कॉर्ड बच्चे का पहले वो स्टिफ होगा, उसके बाद में धीरे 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 हाथ एंड एवरीथिंग आर्म्स एंड एवरीथिंग विल बी स्टिफ, वरना बच्चा यू विल ऑलवेज सी कि उनका हाथ हमेशा ऐसा रहता है, इनफैक्ट द पाम ऑल्सो इज लाइक दिस ओनली राइट, पर पहले उनका जो डेवलपमेंट होता है इट्स फ्रॉम इनवर्ड्स टू आउटवर्ड्स, तो पहले रीढ़ की हड्डी जो है स्पाइनल कॉर्ड सबसे पहले ये डेवलप होता है, दैट इज प्रॉक्सिमोडिस्टल। तो ये सब चीजें हम सब देखते हैं, हमें पता है, बट ये ऑल दीज आर गिवन अ पर्टिकुलर नेम, बस सेफेलोकॉर्डल प्रॉक्सिमोडिस्टल। ओके दिस इज डन। आफ्टर दैट द नेक्स्ट वन इज एक्विजिशन ऑफ ओके वेट ओके द नेक्स्ट वन इन दिस पीपीटी इज डेवलपमेंट इज बोथ क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। ओके कल हमने सीखा था ग्रोथ के बारे में, तो ग्रोथ क्या था, क्वांटिटेटिव था या क्वालिटेटिव था? क्वांटिटेटिव था ग्रोथ, बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट नंबर्स। इसका ग्रोथ हाइट में इतना सेंटीमीटर हो गया, इसका ग्रोथ वेट में इतने केजीज हो गए, वी आर टॉकिंग अबाउट क्वांटिटेटिव, इसीलिए वी आर टॉकिंग अबाउट क्वांटिटेटिव ओवर हियर। और क्वालिटेटिव क्या था, development was qualitative, that is why the next principle is development is both quantitative and qualitative। ठीक है, देखो अभी बहुत सारे principles है, if you try to google and find out you will find more principles। ठीक है, इसमें से क्या तुम्हें पढ़ना है, क्या तुम्हें याद रहेगा वो पढ़ो, बट सर्टन इंपॉर्टेंट थिंग्स वो पढ़ लो, सेफेलोकॉर्डल प्रॉक्सिमोडिस्टल वेरिड रेट्स यूनिफॉर्म ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, सो यू नीड टू लर्न दैट। After this comes the next principle, development is not linear but spiral in nature. So this is same like somewhat similar like proximodistal only, जहाँ पे हम बोल रहे हैं कि development linear standing में नहीं होता है, it is spiral in nature. Starting में like spring कैसे होता है, spiral in nature. पहले थोड़ा होगा development, थोड़ा होगा, थोड़ा होगा, थोड़ा होगा, and then as they grow, तो development बढ़ते जाएगा, faster speed में हो जाएगा. That is why they say it's not linear but spiral in nature. After this, acquisition of gross motor skill precedes the development of fine motor skills. तो इसका मतलब है कि एक बच्चा पहले motor skills means what? Motor skills means your movement of hand and leg. Okay, जो भी आप हाथ से पैर से सब काम करते हो, all that is called as motor skill. तो पहले gross motor skill, the same example, पहले पूरे body को आगे move करके लेना हम वो सीखेंगे, and then we will learn fine motor skills, एकदम specific चीजें. पहले coloring करेंगे तो एकदम बाहर जाएगा सब and everything, and after that, when you start after certain age and everything, development जैसे ही होगा they will learn कि हमें बाहर नहीं कलर करना है, we have to draw an outer line and everything, so like that. So first they are learning the gross motor skill and then they are going towards fine motor skill. After that comes the next principle, production of contribution of heredity and environment. Like I explained you before, growth and development में दोनों चीज में हमारा environment, हमारा hereditary, हमारा जीन्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम बोलते हैं कि एक बच्चा बहुत जल्दी बात करना शुरू किया है और दूसरा बच्चा बात इतना नहीं कर रहा है, देयर कैन बी वेरियस फैक्टर्स। मे बी जो बच्चा जल्दी बात करना शुरू कर रहा है उसके घर पे बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग उससे बात कर रहे हैं, उनके मॉम डैड रोज उस बच्चे से इंटरेक्ट कर रहे हैं, ही इज लिसनिंग टू मेनी पीपल टॉकिंग स्पीकिंग, सो ही इज लर्निंग क्विकली, व्हाइल द अदर चाइल्ड इज नॉट स्पीकिंग। मे बी मॉम डैड दोनों काम पे जाते हैं तो यू नो मेड के पास छोड़ दिया या कुछ, तो ज्यादा मेड अपने काम में रहती है, बच्चे से कोई बात नहीं करता है ज्यादा, तो बच्चा कैसे कम्युनिकेशन सीखेगा, जल्दी सीखेगा ही नहीं। सो मेनी अ टाइम्स व्हाट वी आर लर्निंग ओवर हियर इज हेरिडिटरी एंड एनवायरमेंट का भी असर पड़ता है हमारे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में। आफ्टर दैट ईच चेंज इज कल्मिनेशन ऑफ प्रायर ग्रोथ एंड एक्सपीरियंस। I would like to just read this from the textbook. Development is a result of interaction of maturation and learning.
लर्निंग डिनोट्स द चेंजेस इन बिहेवियर ड्यू टू ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस. बहुत सारे आजकल बच्चे देख रहे हैं, जीनियस बच्चे, बचपन में ही स्टेट्स ऑफ इंडिया पता है, कैपिटल्स ऑफ इंडिया पता है, ग्लोब में सब कुछ पता है. हाउ डिड दे लर्न ऑल दिस? थ्रू ट्रेनिंग. बच्चे को ट्रेनिंग देना पड़ता है. ऑन दी अदर साइड देर आर सम मदर्स हु विल से कि नहीं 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 ये उम्र नहीं है, उसको खेलने दो, उसको ये करने दो. सो दैट चाइल्ड इज नॉट गेटिंग दैट ट्रेनिंग, दैट एक्सपोजर, दैट एक्सपीरियंस, तो उसका उतना डेवलपमेंट नहीं होगा. सो वॉट दे आर ट्राइंग टू से ओवर हियर इज बहुत सारी चीजें मेच्योरिटी के ऊपर एंड ट्रेनिंग के ऊपर भी डिपेंड करता है. नाउ व्हेन यू स्टार्ट लर्निंग द वेरियस थियोरीज इन द लैटर योर चैप्टर्स एंड ऑल, यू विल गेट टू नो देर आर सम साइकोलॉजिस्ट who have said कि हमारा एनवायरमेंट कैसे हमारा लर्निंग ग्रोथ यू नो कहीं ना कहीं इफेक्ट करता है. एंड देर आर सम पीपल हु से, सम साइकोलॉजिस्ट हु से कि एनवायरमेंट एंड ऑल कुछ नहीं होता है, एज वाइज सब बच्चों का ग्रोथ होता है. तो वंस वी स्टार्ट विद दैट यू विल हैव अ बेटर आइडिया अबाउट दिस. आफ्टर दैट कम्स प्रिंसिपल ऑफ हायरार्किकल इंटीग्रेशन, द 10th पॉइंट. द प्रिंसिपल स्टेट्स दैट simple skills typically develop separately and independently but are later integrated into skills that are more complex. For example, I will teach you how to write in red and blue line. Okay, I'll teach you simply how to write. AND, AND कैसे लिखना है, BAT, BAT कैसे लिखना है. मैंने आपको simple skills सिखा दिया है. Complex skill आप खुद से भी सीख सकते हो. For example, मैंने आपको लिखना सिखाया है कौन से हाइट में होना चाहिए, कैसे लिखना है, लाइन के ऊपर होना चाहिए, हवे में नहीं उड़ना चाहिए, वर्ड्स एंड ऑल दीज थिंग्स. आप क्या, आपने खुद से क्या सीख लिया? कर्सिव राइटिंग. कुछ बच्चे ब्लॉक में लिख रहे हैं, कुछ कर्सिव में लिख रहे हैं, कुछ इटैलिक्स में लिख रहे हैं. दोज आर कॉम्प्लेक्स स्किल. मैंने आपको सिंपल स्किल सिखा दिया है हाउ टू राइट फ्रॉम ब्लू लाइन टू रेड लाइन एंड एवरीथिंग. द कॉम्प्लेक्स स्किल ऑफ राइटिंग इन कर्सिव, राइटिंग इन इटैलिक्स, गुड हैंड राइटिंग, बैड हैंड राइटिंग, वो सब आपके ऊपर है. अचीवमेंट इन वन एस्पेक्ट कैन लीड टू डेवलपमेंट इन अनदर एस्पेक्ट. सो वंस यू अचीव वन स्किल, उससे दूसरा स्किल तुम अचीव करते हो. इट इज सेड साउंड माइंड इन अ माइंड साउंड एज इट इज सेड साउंड माइंड इन अ माइंड बॉडी. इमोशनली स्टेबल इंडिविजुअल्स आर सोशली कॉन्शियस. Inadequate physical or mental development may lead to maladjustment. All these are certain examples. जो बच्चा कहीं ना कहीं बचपन में उसको बहुत सारे issues mental development में, physical development में issue हुआ है, वो आगे जाके उसको वो problem होगा. Many a times kids भी say ना, we have to always show them, keep them in a happy environment, positive environment. Sometimes, like many a times, if you see the recent rape cases which are happening, if we think ki bachpan hai, bhool jayenge, nahin. All this, that trauma, that thing is there throughout their life. If you come across various articles where you learn about those people who have gone through this molestation and everything in their childhood days, aaj bhi, when a person, when their own husband, when a guy, when their guy friend touches them also, they feel that it's a bad touch. Wo trauma and all rehta hai. Which needs counseling. So what they are teaching you over here is hierarchical integration. सब कुछ ये development एक hierarchy में है. Okay? तो बचपन में जो होता है उसका आगे जाके असर होता है. बचपन में आपने अपने घर में negative माहौल देखा है, झगड़े का, मारपीट का and everything. Eventually, जैसे आप grow होते जाओगे, आप भी violent हो जाओगे. Like you know, nowadays they say कि एक normal एक आदत है. सपोज एक बच्चा जा रहा है, बच्चे को यहाँ पे ठोकर लगी, तो हम क्या करते हैं, तुरंत वो बेंच को मारते हैं सो दैट वो चुप बैठ जाए. व्हाट आर वी टीचिंग दैट चाइल्ड? वी टीचिंग दैट चाइल्ड कि जब तुम्हें किसी ने हर्ट किया, उसको एक मारो तो ठीक हो जाएगा. दैट इज व्हाट यू आर टीचिंग हिम. सो कहीं ना कहीं जाने अनजाने में हम बहुत सारी गलत चीजें सिखा रहे हैं. सो दैट इज व्हाट वी आर इंटीग्रेटिंग इन हिम. तो आगे जाके जब वो स्कूल में जाएगा और उसके साथ कुछ बुरा होगा, तब वो मारेगा किसी को, तो डोंट कंप्लेन बिकॉज यू आर द वन हु टॉट हिम दैट. मोस्ट ट्रेट्स ऑफ डेवलपमेंट आर कोरिलेटेड. एग्जाम्पल, अ चाइल्ड हुज इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट इज अबव एवरेज इज ऑल्सो सुपीरियर इन मेनी अदर एस्पेक्ट्स. तो एक बच्चा जो बहुत इंटेलेक्चुअली अच्छा है, वो बहुत सारी चीजें अच्छे से करेगा. यू विल सी दैट ही इज वेरी कॉन्फिडेंट, ही इज परफॉर्मिंग वेरी गुड इन एग्जाम्स, ही इज कहीं ना कहीं वेरी मतलब कुछ भी अगर स्कूल में कॉम्पिटिशन हो, सब में पार्टिसिपेट करता है, ऑलराउंडर हो जाता है.
एक बच्चा जो जिस चीज में अच्छा, लाइक तारे जमीन पर मूवी, अगेन द बेस्ट एग्जाम्पल, इफ यू सी दैट चाइल्ड, ही वॉज घर पे ऐसा माहौल था, कंपेरिजन था, कि बिकेम वेरी टिमिड चाइल्ड. इवन दो ही हैड द स्किल ऑफ ड्रॉइंग, पेंटिंग एंड ऑल, वो कभी भारी नहीं आया. तो ऐसे नहीं है कि एवरी चाइल्ड इज स्पेशल, बट वो भारी नहीं आएगा. ओके, सो विद दिस वी आर डन विद द प्रिंसिपल्स. ओवरऑल जो प्रिंसिपल्स विच इज गोइंग टू कम फॉर द टेस्ट इज डन. सो आउट ऑफ दीज 12 प्रिंसिपल्स, हाउ मेनी यू हैव टू राइट विद एग्जाम्पल्स एंड एवरीथिंग, इट इज योर टोटल, यू नो व्हाट डू वी से, क्रिएटिविटी. After this comes educational implication, that is whatever we learnt right now, principles and development, ये education में कहाँ पे काम आएगा, as a teacher कहाँ पे हमें काम आएगा, which will be your conclusion part of the answer. This thing which is given in bullets, you will write in the conclusion part of your answer. Okay, in paragraph. So reading the first one, the principle of growth and development helps in early detection of deviation in child's pattern of development. So if we are well aware of all these things and we see ki ye bacche ka development us tarike se nahi ho raha, to hum jaldi detect kar sakte hai ki kya problem hai. The principles provide simple and time efficient mechanism to ensure adequate observation of development progress. The principles guide the teachers and parents to pay attention to individual differences of the learners and avoid comparing the child with others. अगर हमें ये principles पता है, हम parents को भी बता सकते हैं और कहीं ना कहीं बता सकते हैं कि आपका बच्चा अलग है. Okay, he is a gifted learner, he is a slow learner, he is an average learner. So please compare मत कर. He cannot do this. वो अपने age, अपने time के हिसाब से करेगा. The basis of the principles, learning experiences, processes, experiences and environment can be arranged according to the level and needs of the students. अगर हमें ये principles and all पता है, तो हम बच्चे के हिसाब से environment रख सकते हैं. Like you will see, जो playgroup होता है, बहुत सारे colorful चीजें, paintings, ये वो, everything, मतलब blocks and everything, ये, this would be kept, different shapes and everything. Why? Because they will enjoy that. तो कहीं ना कहीं हमें ये सब प्रिंसिपल्स पता है, तो उस हिसाब से हम एनवायरनमेंट चेंज कर सकते हैं. नीड फॉर गुड एनवायरनमेंट इज एम्फसाइज्ड ड्यू टू द प्रिंसिपल एज इट प्लेस एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द डेवलपमेंट ऑफ द चाइल्ड. तो ऑल दीज आर समवेयर एजुकेशनल इम्प्लीकेशन. सो विद दिस वी आर डन विद द आंसर ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट.